तुमने कभी ना कभी ऐसे साउंड इफेक्ट्स किसी बड़े क्रिएटर की वीडियो में लाजमी सुने होंगे, लेकिन तुम्हें इनके नाम पता नहीं होते। अगर नाम पता भी हो तो ये तुम्हें मिलते नहीं है। तो मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ एक पैक जिसके अंदर है 1000 ऑफ ऐसे साउंड इफेक्ट्स जिसे तुम अपनी वीडियोस में यूज कर सकते हो और अपनी वीडियोस को इंगेजिंग बना सकते हो। अगर तुम्हें ये पैक चाहिए तो वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो साउंड पैक, तो मैं तुम्हें पैक DM में शेयर कर दूंगा। हाँ याद रहे, जिसने मुझे फॉलो नहीं किया होगा मैं उसे लिंक शेयर नहीं कर सकूंगा।